नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सोना मुसलमान वो है कि जिस काम से उसका मतलब नहीं उस काम को छोड़ दे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन ज़्यादा गुनाह उन लोगों के होंगे जो ज़्यादा फजूल बातें करते थे, उनके गुनाह ज़्यादा होंगे। फजूलिया से बचें, अपने औकाते कार जिंदगी में मुरतब करें। हम पता क्या कहते हैं, 1 मिनट में मैं आया, तू 1 मिनट ठहर, मैं, ये मुहावरा है हमारा, 1 मिनट दे जरा मुझे। तो मैं अक्सर दोस्तों से कहता हूँ कि जो 1 मिनट है ना, इसे क्यों जाया करते हो, क्यों कहते हो 1 मिनट ठहर, क्यों ठहरे भाई? आपको पता है मिनट में क्या होता है? 1 मिनट में 6 दफा सूरत इखलास पढ़ी जा सकती है और 2 कुरान पाक पढ़ने का जवाब है। 1 मिनट के अंदर 26 मरतबा कहा जा सकता है सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। और ये वो कलिमात हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जुबान से कहने आसान है, मिज़ाने